इस इफेक्ट को बोलते हैं टाइपराइटर इफेक्ट। ये देखने में जितना प्रोफेशनल लगता है, इसको बनाना उतना ही इजी है। चलो प्रीमियर प्रो में बनाते हैं। सबसे पहले एक टेक्स्ट लिखो, जैसे मैं लिखा एडिटिंग आइडियाज। अब जाओ इफेक्ट पैनल में और सर्च करो क्रॉप। फिर इस इफेक्ट को अपने टेक्स्ट लेयर पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो। अब चलो इफेक्ट कंट्रोल में और राइट साइड की एनिमेशन ऑन करो। फिर क्रॉप पर क्लिक करके प्रोग्राम विंडो में जाकर अपने टेक्स्ट को पूरा क्रॉप कर लो, मतलब कुछ भी विजिबल ना हो। अब प्रेस करो शिफ्ट प्लस राइट एरो की, ये आपको 5 फ्रेम आगे ले जाएगा। अब अपने टेक्स्ट के पहला लेटर विजिबल करो, फिर 5 फ्रेम आगे जाओ और नेक्स्ट लेटर विजिबल करो। ऐसे ही हर लेटर के लिए क्रॉप एडजस्ट करते जाओ स्टेप बाय स्टेप। सभी की फ्रेम सिलेक्ट करो, राइट क्लिक करके इजी इन इजी आउट अप्लाई करो ताकि एनिमेशन स्मूथ दिखे। और लास्ट में एक साउंड इफेक्ट ऐड जरूर करना, इससे एनिमेशन में जान आती है। ये साउंड मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। ऐसे और ट्रिक के लिए मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो। ऐसे और ट्रिक के लिए मुझे फॉलो कर सकते हो।